अगर आपकी भी पानी गर्म करने वाली केटल ख़राब हो जाए तो उसको रिपेयर करिए काफ़ी आसान तरीके से। आइए दिखाते हैं आपको। तो इसमें लगाया था ये गोल गोल, आप देख रहे हो ये एलिमेंट जो पानी गर्म करता है, यहीं पे लाइन जाती है तो पानी गर्म होता है। तो ये एलिमेंट तो इसका सही है, वो हमने चेक कर लिया है। प्रॉब्लम कहीं और है। ऊपर जो लगा रहता है ऑन ऑफ वाला स्विच, हम उसको चेक करते हैं तो हमको भाई वही प्रॉब्लम मिलती है, इसका स्विच ही खराब होता है। अब हम इस स्विच को करेंगे चेंज। तो ये जो हमारे हाथ में यही स्विच है इसका केटल का, और ये पॉइंट बना है, इसमें ही हम टाइट कर देंगे इसको। और ये जो इसकी थंबल है इसको भी लगा कर देगा। और ऐसी ही टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।